बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बारिशों की शिद्दत में अचानक मज़ीद इजाफ़ा। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान मगरबी नए सिस्टम से बारिशें, गरज चमक, तेज़ ठंडी हवाएं, बर्फबारी का इम्कान। कहाँ पर इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत-हाल पर एक नज़र डालते हैं तो कम शिद्दत का एक मगरबी नया सिलसिला इस वक्त बलूचिस्तान और कुछ सिंध के इलाकों के ऊपर मौजूद है, जिसकी ज़ेर असरात की वजह से इस वक्त कराची, हैदराबाद, जमशोरों के एतराफ़ में, इसके अलावा ओथल, बेला, लसबेला, खुस्तार, आवारान, वाशक, वट, कल्लात, कोयटिया, नोशकी, मस्तंग, मच, पशीन, चमन, मुस्लिम बाग, ज़ियारत, हरनाई, सिब्बी, कोलो, लोरालाई, किला सैफुल्लाह, योब, जबकि टोंक, फाटा, वाना, वज़ीरिस्तान, डेरा इस्माइल खान में भी कहीं हल्के तो कहीं पर गहरे बादलों का राज है। बाज़ मकामात पर हल्की सी दरमियानी बारिश और पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी का सिलसिला जारी है। आने वाले चंद घंटों के दौरान बारिश की फैलाव में मज़ीद शिद्दत आएगी और मुख्तलिफ शहरों में बारिश का इम्कान है। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान मगरबी नए सिस्टम से मुल्तान, दुनियापुर, भावलपुर, फतेहपुर, बखर, लैया, रहमियार खान, राजनपुर, फैसलाबाद, सरगोदा, ओथल, बेला, लसबेला, खुस्तार, आवारान, वाशक, वट, कल्लात, कोयटिया, नोशकी, मस्तंग, मच, पशीन, चमन, मुस्लिम बाग, ज़ियारत, हरनाई, सिब्बी, कोलो, लोरालाई, किला सैफुल्लाह, योब, टोंक, फाटा, वाना, वज़ीरिस्तान, डेरा इस्माइल खान में भी तेज़ ठंडी हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ कहीं पर हल्की सी दरमियानी बारिश, बाज़ मकामात पर तेज़ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। नोट फरमा ले, एक और बारिशों का नया सिलसिला मज़ीद मुल्क को मुतासिर करेगा। मज़ीद बारिशों का इम्कान। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।